अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊजु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ बंद कर।
क्यों लगाते हो लंबी उम्मीदें, क्यों लगाते हो लंबी उम्मीदें, जिंदगी का भरोसा नहीं है, चार दिन की है ये जिंदगानी, यहाँ किसी ने भी रहना नहीं है, क्यों लगाते हो लंबी उम्मीदें, जिंदगी का भरोसा नहीं है, लोग क्या क्या यहाँ पर है आए, लोग क्या क्या यहाँ पर है आए, सब ने अपने ही सिक्के जलाए, सबको जाना पड़ा है आखिर, मौत से कोई बचा नहीं है, क्यों लगाते हो लंबी उम्मीदें, जिंदगी का भरोसा नहीं है। सदकल्लाहुल अजीम। सामईन मोहतरम, बुजुर्गों और दोस्तों, पर्दा नशीन इस्लामी रूहानी माओ और बहनों, अजदा अजीम शान खुतबा जुमातुल मुबारक इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम बुजुर्ग आलम दीन। बंद हो गया, हो गया। हजरत मौलाना अहमद दीन साहब हाफिज़ाहुल्लाह ताला, मोहतरम भाई यूसुफ साहब हाफिज़ाहुल्लाह ताला, वीर अकबर साहब हाफिज़ाहुल्लाह ताला, दीगर दोस्त अहबाब इस चकदी जमात अहले इलाका जिन्होंने अज दे खुतबे जुमतुल मुबारक दे अंदर जो मोहब्बत प्यार तावन अपना वक्त लगाया है, अल्लाह मेरी हाजरी तुसा तमाम दी तशरीफ आवरी नू कबूल फरमा के साढ़े वास्ते जरिया निजात बनाए। जिस बाप का पुत्र किसी फैक्ट्री के अंदर काम करता होए, किसी मिल के अंदर काम करता होए, किसी दूसरे मुल्क के अंदर जॉब करता होए, एक महीना एक साल दो साल दस साल लगावन तो बाद जदों अपने मकाना दी तब्दीली और चेंजिंग करदा है, अपने घर के अंदर बैठा होया ए बुजुर्ग ए जवान बड़ी खुशी और मुसर्रत महसूस करता होया एक गल कहिंदा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़ा खुशहाल हाँ, तो मैं बड़ा कामयाब ते कामरान। इस वास्ते लोगों के कोल मेहनत कीती जाके लोगों दियां नौकरियां कीतियां, दूसरे मुल्क के अंदर प्रदेश के अंदर अपने धियां पुत्तां तो दूर रहा, भैणां भरावां तो दूर रहा, वालिदैन तो रिश्तेदारां तो अजीजो अकारब तो दूर रहा, सारियां सौबतां सारे दुख सारियां तकलीफां बर्दाश्त करन तो बाद जदों इहदा अपना कारोबार खड़ा हो जांदा है, जदों इहदी अपनी कोठी ते महल खड़ा हो जाता है, फिर कहिंदा है कि मैं कामयाब हाँ, मैं बड़ा कामरान हाँ। अल्लाह जी ए
ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ 10 ਸਾਲ ਲਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਕਿ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਗਰ ਹੋਏਗੀ ਇਹਦੀ ਸੋਚ ਅੰਦਰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੋਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਔਰ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਰੌਣਕ ਬਹਾਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪ ਦੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਾਮਯਾਬ ਤੇ ਕਾਮਰਾਨ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਜੀ ਫਿਰ ਕਾਮਯਾਬ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਫਮਨ ਜ਼ੁਹਜ਼ਿਹਾ ਅਨਿ ਨਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਗ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਚ ਗਿਆ, ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਵਉਦਖਿਲਲ ਜੰਨਤਾ, ਔਰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਕੋਠੀ ਮਿਲ ਗਈ, ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਮਕਾਨ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਮਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਫਕਦ ਫਾਸ, ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੰਦਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖਮੰਡ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਔਰ ਗਰੂਰ ਤੇ ਤਕੱਬਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਸ ਦਾ ਵੀ ਜਵਾਬ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਲ ਹਯਾਤੁ ਦੁਨੀਆ ਇਲਾ ਮਤਾਉਲ ਗਰੂਰ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਹੱਲ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮੁਰੱਬੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਾਲ ਜ਼ੇਬੋ ਜ਼ੀਨਤ ਸਭ ਕੁਛ ਇਹਨੇ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਕੀ ਹੈ? ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਾਜ਼ੋ ਸਮਾਨ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਰੂਹ ਜੁਦਾ ਹੋ ਗਈ ਨਾ, ਇਹ ਕੋਠੀਆਂ ਮਹੱਲ ਔਲਾਦ ਸਭ ਕੁਛ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਕੋਠੀ ਦਾ ਮਾਲਕ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਕੋਠੀ ਤੇ ਬਿਲਡਿੰਗ ਤੇ ਮਹੱਲ ਤੇ ਔਲਾਦ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਤਨਹਾ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਫਨਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ। ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਕੀਕਤ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਦੀਸ ਸੁਣਨਾ, ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਦਾ, ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ, ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੁੱਦਤ ਕਰਨ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਮਰਿਆ ਪਿਆ, ਰੂੜੀ ਤੇ ਪਿਆ, ਕੂੜੇ ਤੇ ਕਚਰੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੇ ਨੇ, ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਾ ਹਟਾ ਕੇ ਸਾਫ਼ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀਤਾ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਾਬਾ, ਕਿਹੜਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਦਿਰਹਮ ਦੇ ਬਦਲੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖਰੀਦ ਲਵੇ? ਸਾਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨਾ ਮੁਸਕੁਰਾਏ, ਸ਼ਾਇਦ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਸਾਨੂੰ ਮੁਸਕੁਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮਹਿਬੂਬ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੇ ਇਹਨੂੰ, ਇਹ ਤੇ ਮੁਰਦਾ ਏ, ਬੇਕਾਰ ਏ, ਅਗਰ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਐਬ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੀ ਲੱਤ ਕੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੰਨ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਰਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਬਰਾਬਰ ਨਾ ਖਰੀਦਦੇ? ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਫਤ ਹੀ ਲੈ ਲਓ। ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਮੁਫਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਬੱਚਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁਫਤ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ? ਐ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ, ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਇਸ ਬੱਕਰੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੰਨੀ ਹੈਸੀਅਤ ਇਸ ਬੱਕਰੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਕਈ ਗੁਣਾ ਕਮ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਇਤਨੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈਸੀਅਤ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿਮਾਨ ਭੇਜਿਆ, ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਿਆ। ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਕੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੀਨ ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਦਾ ਇੱਕ ਲੁਬੇ ਲੁਬਾਬ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਜੁਮਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਰੱਖਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਤਵੱਜੋ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹਟਾਉਣੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਲੇ ਪਾ ਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਬਾਕੀ ਨਸੀਬ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਅਮਲ ਦੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਮਰ ਜਾਏਗੀ। ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ, ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਰੌਣਕ ਬਹਾਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ। ਆਪ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੂੰ ਉੱਠਦਿਆਂ ਬਹਿੰਦਿਆਂ ਚੱਲਦਿਆਂ ਫਿਰਦਿਆਂ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਤਬਲੀਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ,
वो आपने फरमाया मेरे साहबा अक्सिरू अक्सिरू मिन जिक्री हादी मिल्लिज़ात, ऐ मेरे साहबा मौत नू कसरत दे नाल याद करया करो, मौत नू उठदे बहिंदे चलदे फिरदे इस मौत नू ना भुलाया जे, मौत नू कसरत दे नाल याद करदे रहा जे। एक है मौत नू याद करना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत नू याद करन दी इतनी तलकीन साहबा नू क्यों फरमाया करदे सन, ऐही मेरा उनवान होना इंशाल्लाह कि मौत नू असी याद करना है। पहली बात, मौत दे कोलों घबराना, घबराना तुहाडी आवाज़ ते दस्सदी कि घबराए बैठे हो तुसीं, मौत तो घबराना नहीं। बाद बंदे नू कहो ना मौत दा तो उंज ही गल पै जांदे ने, हाँ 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 और नहीं नहीं मैं नहीं, और अल्लाह दे बंदे मौत जिहड़ी वक्त ते ओ ही आउणी। पहले नंबर ते मौत तो घबराना भी नहीं, मौत तो डरना भी नहीं, और मौत की तमन्ना भी नहीं करनी। मौत तो डरना भी नहीं, मौत तो घबराना भी नहीं, ते मौत की तमन्ना भी नहीं करनी, अल्लाह को मौत मंगनी भी नहीं। दुख आ जाए, मुसीबत आ जाए, दुखों का पहाड़ तेरे ते आ जाए, कदी ए जुमला कह के कि अपने रब नूं नाराज ना कर ली, जिंदगी भर दियां नमाजा ते नेकियां जाया ना कर ली, अल्लाह मैं ही दुखां जोगा रखिया सा, अगर दुख ही देने ने मैनू उंजी मौत दे दे ना। ए मौत जिहड़ी है ना अमानत है रब दी साडे कोल, ए जदों वक्त होएगा ना रब चाहेगा उदों ही साडे कोल आएगी, दुख आ जाण मुसीबत आ जाण। मौत तो घबराना भी नहीं, डरना भी नहीं, मौत रब कोलों मंगनी भी नहीं। तीसरी बात, मौत नू हर वक्त याद भी रखना, मौत दी तमन्ना भी नहीं करनी ते मौत नू याद भी रखना है। अच्छा भी मौत नू याद क्यों रखना है, मौत नू याद रखन दे बुनियादी फायदे किन्ने ने। जिहड़ा बंदा मौत नू याद रखदा है खुदा दी कसमें ओ सौ हीरियां दे विचों एक बड़ा बेहतरीन माया नाज एक हीरा है, जिहड़ा मौत नू हर वक्त याद रखदा है। ते मौत नू याद रखन दे फायदे किन्ने ने, मौत नू जिहड़ा याद रखदा है रब उन्हू गुनाहों को बचांदा है, रब उन्हू बदियां को बचांदा है, रब उहदी कबर वाली जिंदगी नू पाक करदे ने, रब उहदा हशर वाले सवालात दे अंदर आसानियां पैदा करदे ने, रब उहदे रिज़क दे अंदर बरकत फरमांदे ने, रब उहदा ज़ेहन साफ कर देंदे ने, रब उहदे कन्नां नू साफ कर देंदे ने। जिहड़ा मौत नू याद रखदा है रब उहदियां अखां नू पाक ते अखां अंदर हया पैदा कर देंदे ने, रब उहदी जुबान नू पाक कर देंदे ने। जिहड़ा मौत नू कसरत दे नाल याद रखदा है, याद करन दा फायदा है रब उस इंसान अपने बंदे दे पेट दी हिफाजत करदे ने, पेट साफ रह जांदा है, ओ बंदा हकीकत दे अंदर अल्लाह दा हया करदा है जिहड़ा मौत नू हर वक्त याद रखदा है। आइए जरा हुण अल्लाह पाक दे कुरान ते गौर कीजिए, और मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार, मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जी, इस कायनात दे अंदर जितने भी लोग बसन वाले ने इन्हां नूं पैगाम दे देवो, ओ कायनात दे अंदर जिंदगी बसर करने वालो, रब ने तेनूं 20 30 40 50 60 साला जिंदगी अता कीती है, इस जिंदगी दे अंदर अगर कामयाबियां चाहना है, इस जिंदगी दे अंदर अगर कामयाबियां चाहना है, कामरानियां चाहना है, आ जा नबी पाक सल्लम दे कोलो एक नुस्खी या नुस्खा एक कीमिया ले जा, अगर चाहना है अल्लाह मैनू मेरे गुनाहों नू माफ कर दे, अल्लाह मेरी दुनिया वाली जिंदगी भी आसान कर दे, अल्लाह मेरी कबर वाली जिंदगी भी आसान कर दे। फरमाया फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, अल्लाह उस बंदे नू जहन्नम दे कोलो बचा ले, व उदखिलल जन्ना, अल्लाह रब दी जन्नत, अल्लाह अपनी जन्नत दा दाखला उस बंदे नू अता कर दे। आइए जरा रवायत जामे तिरमिज़ी दे अंदर मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, आका अलैहि सलातु व सलाम फरमांदे ने, ऐ मेरे सहाबा अल्लाह पाक दा हया इंज करो जिवें अल्लाह पाक दा हया करन दा हक है। ऐ मेरे सोने महबूब सल्लम जी, असां ते अल्लाह पाक दा हया इंजे करने आ जिवें करन दा हक है।
असा ते अल्लाह पाक दा हया इंजे ही करने आ जिवें करन दा हक है। फरमाया ना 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 मेरे असहाब, ना मेरे सहाबा इंज हया करन दा हक नहीं, बल्कि हया सही मानियां दे अंदर अल्लाह दा उस बंदे ने कीता है जिन्हें तिना बातों का ख्याल किया है। उन्हें तिना अंदरों पहली बार जरा मैं तुहाडे दिलो दिमाग की जीनत बनाना चाहना, जरा मुहब्बत और प्यार दे नाल दरूद पढ़ो जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। वो तीन चीजा केड़िया ने, तिना दे अंदरों पहली चीज आपने फरमाया फल यहफ़िज़िर्रा सवमा हवा। उस बंदे ने हकीकत दे अंदर अल्लाह दा हया इंज कीता है जिवें करन दा हक सी। जिस बंदे ने अपने सर ते सर दे इर्द गिर्द चीजा की हिफाजत कर ली, हुण सारे सर दे अंदर सब नालों बुनियादी चीज इंसान दा दिमाग है। जिस इंसान दे दिमाग दे अंदर अपने परावां दे बारे गंदी सोच होएगी अल्लाह दा हया उस बंदे ने कदी नहीं कीता। अपने दिमाग नू गिलाजत दे कोलो पाक कर लवो। रात नू सौन लगदा ए ते सोच के सौंदा ए, दिन चढ़ेगा फलां बंदे ते मैं FIR किस अंदाज दे नल करानी ए। अपने ज़ेहन नू पाक कर लो, अपने दिमाग नू पाक कर लो, अपने दिमाग नू गंदियां सोचां दे कोलो पाक कर लो। हर बहन भाई दे बारे अपना ज़ेहन साफ रखो। और साडे मुआशरे च दोस्तियां इतनियां गंदियां दोस्तियां, अल्लाह दी पना दोस्त बनांदा है, दोस्त बना के बैठक अंदर लेके आंदा है, वक्त गुजरता है, ऐ गंदा दोस्त इस बैठक तो आगे मां बहन तक पढ़ता है, तोहे तोहफे तहाइफ दा लालच दे के आगे पढ़ता है। ते यही दोस्त है जिदे घर दा नमक खा रहे है, उदी मां बहन बेटी दे बारे दिमाग दे अंदर कितनी गंदी सोच रख रहे है। ओ नौजवानों अपनिया दोस्तियां चेक करिया करो। जिहड़ा बंदा मौत नू याद रखता है वह बंदा कदी भी अपने ज़ेहन अंदर गंदी सोच नहीं रख सकता, और जिन्हें मौत नूं भुला दिता उहदे ज़ेहन दे अंदर गिलासत गिलासत, उहदे ज़ेहन दे अंदर गर्दोगबार शिरक दा बिदत दा गुनाहां दा। आपने फरमाया फल यहफ़िज़िर्रा सवमा हवा। उस बंदे ने अल्लाह पाक दा इंज हया कीता है जिवें हया करन दा हक है। जिस बंदे ने अपने सर दी हिफाजत कर ली, सर दी की कर ली, सर दी हिफाजत कर ली। हुण सर दी हिफाजत उस बंदे ने कीती है जिन्हें सब नालों पहले सर दे अंदर की सी रहन दे, रहन दे दिमाग, सर दे अंदर दिमाग, दिमाग दे अंदर गंदियां सोचां नहीं रखियां। अगली बात दे तवज्जो करना, ऐ सर दे अंदर बुनियादी दूसरी चीज केड़ी हुंदी है? दिमाग तो बाद आईए काना दी तरफ। कन्ना दे नाल बुरी गल सुननी भी कोई नहीं, बुरी रिकॉर्डिंग सुननी भी कोई नहीं, गाना सुनना भी कोई नहीं, गाना बजाना भी कोई नहीं। इन्ना कन्ना दे नाल अगर सुनन नू दिल करे सुनना की है? रब दा कुरान सुनना है, नबी दा फरमान सुनना है, नबी दी शान सुननी है, नबी दी नात सुननी है, नबी पाक सल्लम दी सीरत दा बयान सुनना है। नौजवानों अपने दिलो दिमाग नू अगर पाक करना चाहते हो, आओ अपने कन्ना नू पाक कर लो म्यूजिक दे कोलो, अपने कन्ना नू पाक कर लो गानियां दे कोलो, अपने कन्ना नू पाक कर लो गंदी बेहूदा गुफ्तगू ठट्ठे ते मजाक दे कोलो। अज दा नौजवान मोबाइल रजाई दे अंदर अपने रूम दे अंदर कमरे अंदर लै के तनहाई अंदर पे आए, मोबाइल ते की वेख रहा। उस वक्त तक इस जवान नू नींद कोई नहीं आएगी जब तक इंडिया दी किसे कंजरी दा गाना अपने कान दे अंदर आवाज ना पै जाए। मोटरसाइकिल ते जा रहे है, गड्डी अंदर जा रहे है, सफर ते जा रहे है, म्यूजिक सुनी जा रहे है, नाल नाल ओवे बोली जा रहे है। नौजवानों सफर वाला बंदा ऐसा इज्जत एहतराम वाला बंदा है। नबी पाक ने फरमाया अल्लाह पाक तीन बंदियां दी दुआ नू कदी रद्द नहीं करदे। उन्हां दे अंदरों तिन्हां दे अंदरों दूसरा बंदा इज्जत वाला एहतराम वाला केड़ा है, अजमत ते शान वाला केड़ा बंदा है। जिहड़ा नबी दा उम्मती सफर दे अंदर होए, सफर अंदर रब दे कोलों जो भी मंगे रब अता कर देंदे ने।
अल्लाह दुआ रद्द नहीं करता। किस बंदे दी जिहड़ा सफर अंदर होए, ये कौन फरमा रहे? नबी पाक। लेकिन साड़ियां दुआवां किवें कबूल होण? सफर अंदर असीं जदों तक कोई मुजरा ला ना लिया सानूं सुकून नहीं आउणा, पता ही नहीं लगना असीं सफर कर रहे हां कि नहीं कर रहे। सफर दे अंदर कुरान दी तिलावत लगाओ, अगर कुरान की तिलावत कुछ ना लगा सको दरूदे पाक नबी पाक दे पढ़ते रहो, उधरों तू अपनी मंजिल ते भी पहुंच जाएगा। रब तेनू कबर वाली जिंदगी अंदर भी आसानियां पैदा कर देगा, तेरा दुनिया का सफर भी मुकम्मल हो जाएगा, आखरत दे अंदर भी आसानियां पैदा हो जाएगियां। सफर अंदर हो, हजर अंदर हो, अपने कन्ना नू पाक रखना है। फरमाया फल या फाजिर रासा व मा हवा, अल्लाह पाक दा उस बंदे ने सही माने अंदर हया कीता है जिन्हें अपने सर ते सर दे इर्द गिर्द तीसरे नंबर ते केड़ी चीज है, अखा ने तीसरे नंबर ते, नौजवानों बुजुर्गो इन्हां अखा दे अंदर हया पैदा कर लवो। अख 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 बड़ी वड्डी अल्लाह दी नेमत है। ये अख रब ने तेनू इस वास्ते नहीं दिती लोगां दीयां मावां बहनां दी इज्जत नू तकदा फिरे उदों तक चैन नहीं आउंदा। सफे अव्वल दा नमाजी है, पंज वक्त दा नमाजी है, दाढ़ी दे वाल सफेद हो गए ने, लेकिन इहदा दिमाग इन्ना गंदा होया पिया है, कन्ना दे नाल जदों तक मजाक ना सुन ले वो कन्ना दे अंदर गलाजत, कन्ना था नहीं दिमाग दे अंदर इन्नी भरी हुई है कि अखां दे अंदरों हया खत्म हो गया है। जदों तक पिंड दे अंदर, पिंड थां दे अंदर कूड़ा सुट्टण वाली किसी औरत नूं रज के वेख ना ले, मुड़ मुड़ के वेखेगा, इंज नजरां मारेगा, अल्लाह दे बंदिया एक नज़र पै गई है ते नज़र पिछे हटा लै, नहीं मुड़ मुड़ के वेखेगा, मुड़ मुड़ के वेखेगा। अगर इनू कबर याद होए, मौत याद होए, कदी भी अपनी अख का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। 14 फरवरी का महीना आ गया, 14 फरवरी में की हुंदा वेख लिया जे, किन्नियां दीयां इज्जतां जानियां ने, किन्नियां दीयां इज्जतां बमाल होनियां ने। 14 फरवरी एक फुल का मसला नहीं गा, अल्लाह दे बंदे तेरा ईमान ते गैरत का मसला है। तू एक फुल दे पिछे लग के सारी इज्जत ते गैरत, उन्हां दा खानदान भी तबाह कर दिता, अपना खानदान भी तबाह कर दिता। अल्लाह दे बंदे अपनी नजर अंदर हया ते गैरत पैदा कर, ऐसा मुसलमान ऐसा नौजवान बन जदों इन्हां गलियां दे अंदर तेरा जनाजा उठे हर मां बहन बोल के कहे ये ते इंतहाई नेक अल्लाह दा बंदा जा रहा सी, अरशा तो आवाज आए मेरी मखलूक हो के तेरे वास्ते इन्ने मिठे सोने उच्चे तेरी बख्शिश दे लफ्ज बोल रहे ने, मैं तेरा खालक हो के तेरी मैंने हमेशा ली माफ कर छड़िया। दुनिया ते रहो, ए रब ने जिंदगी दिती है, अमानत दिती है, रब ने जिंदगी दिती है, दे अंदर कुछ कर, कामयाबी वास्ते आया कुछ कीता है या नहीं कीता। फरमाया के अख दे अंदर हया पैदा कर ले, अख दे अंदर जिस बंदे दी अख दे अंदर हया आ गया उसकी जवानी पाक हो जाती है, उसकी जवानी साफ हो जाती है, उसकी कब्र साफ हो जाती है, उसका हशर साफ हो जाता है, आखरत दियां सख्तियां दे कोल ओ बंदा बच जाता है। आइए चौथे नंबर ते सर दे अंदर अहम चीज आ गई है जुबान। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो इस तरह ना जुबान नू फड़िया ते खिची जा रहे ने, ए खिची जा रहे ने जुबान नू फड़ के। हजरत उमर फरूक आए, फरमाया अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक जी खैर ते है, जुबान नू की हो गया? अखा अंदर आंसू जारी जारी ने। जो हजरत उमर फरूक ने सवाल किया ना, ए अबू बकर सिद्दीक खैर ते है, जुबान नू कोई तकलीफ है? फरमाया ए जुबान दा तिरछापन इन्ना तिरछापन ने, ए जदों कल्टी खांदी ए जिंदगी पर दियां नेकियां तबाह कर देंदी ए। बंदा एक जुमला अपनी जुबान चो कड़दा है, जिंदगी भर दियां इबादतां ते सजदे ते तहज्जुदां सारियां जाया हो जांदियां ने, जिंदगी दे इन्ने गुनाह ने, लेकिन जुबान चो इन्ना प्यारा जुमला बोलदा है, इहदा मुसलमान भाई इहदा जुमला सुन के राजी हो जांदा है, इहदा अखलाक वेख के खुश हो जांदा है। अरशां वाला मालिक इहदे सारे गुनाहां नूं नेकियां अंदर तब्दील फरमा देंदे ने। माशरे उजड़ नहीं रहे, तलाक आम नहीं हो रही, केड़ी वजह तो? बीबियां दी जुबान अपने कंट्रोल दे अंदर ही कोई नहीं। ए जुबान ओए एक गोशत दा लोथरा हड्डी रब ने नहीं रखी। मैं तुहानूं नुक्ते दी गल दसण लगा, जरा तवज्जो करना।
मैं तो तुसा मां दे शिकम अंदर हो गए आए हैं ते उस तो बगैर 9 महीने मां दे पेट अंदर रहे हैं। लेकिन जुबान ऐसी अजमत वाली चीज है, ऐसी हिफाजत वाली, जो साढ़े कंट्रोल अंदर जुबान नहीं सी ना, जो सानू इख्तियार रब ने नहीं सी दिता, जो रब का इख्तियार सी मां दे शिकम अंदर, मां दे पेट के अंदर खून भी मौजूद सी, रेशा पीप सब कुछ, गंदा पानी सब कुछ मौजूद सीगा। रब ने एक कतरा भी तेरे मुंह अंदर जान नहीं दिता ताकि मेरे बंदे दी जुबान ना गंदी हो जाए। रब ने तेरी खुराक दा रस्ता चेंज करके ऐतुनी दे अंदर ते नाफ दे अंदर तेरी खुराक दा इंतजाम कीता, मुंह दे अंदर इंतजाम कोई ना कीता, ताके जितनी देर ए मेरे मेरी कंट्रोल दे अंदर जुबान है, ए मेरा बंदे अंदर कुव्वत ते हिम्मत ते ताकत ने, जदों दुनिया ते आया ते अजे भी एदे कंट्रोल दे अंदर ने, अजे भी मां ते बाप दे कंट्रोल अंदर है, शाम नू बाप घर दे अंदर आया ते मां पला की आंदी है, पप्पू दे अबू, ऐ फलां दे पापा, अज तुहानू पता तुहाडे पुत्तर ने बड़ी सोहनी गाल कढ़ी है, इन्नी सोहनी गाल कढ़ी है, जरा सुनी ते सही, वह भी उन्ने क ज़हन दा कमजोर अकल दा, कहिंदा हां पुत सुना ते सही, मां इशारा करदी सारा दिन जो सिखाइया ही गालां ने, मां इशारा करती हां पुत्र जरा बोल, हां वह जी तेन सिखाई सी गाल, वह सवार के चंगी गाल कर दे ते पुत्र रुपये, बाप जरा पुत्र 10 रुपये 100 इनाम दे रहे हैं, लख दी लानत मैं चपनी च नक डोब के मर जा, इब्तदा ते उहदी गंदी कर रहे हैं, याद रखी है जो 10 सालों का होएगा ये तेरी गुत फड़ के तेनू गालियां देगा देगा, ये तेनू गालियां देगा, तेरे गिरेबान नू पकड़ेगा, जिदी तू बुनियाद ही गलत रखी है, जुबान के बारे दसिया ही नहीं है, बेटा जुबान की हिफाजत कर, जुबान चो गलत जुमला नहीं बोलना, फिर आ जाते ने हजरत साहब दुआ करे जे पुत्र ने बड़िया गालियां कड़िया ने, हजरत जी कोई तवीत धागा दे दियो ताकि मेरा पुत्र नहीं सुधर रहा, हूँ कितने सुधरे, जो सुधारन का वक्त थी उदों तो सुधारिया कोई ना, सोने अपनी जुबान की हिफाजत कर, कई बीबियां अल्लाह की पनाह, जो खामत सारा दिन का थकिया होया टुटिया होया घर दे अंदर आए, इंज दे लफज बोल दिया ने, है कौन एदे बिस्तर ते सोन वाली है, है कौन एदे खून दे अंदरों बच्चे पैदा करन वाली है, ए बीबी बोल के की आंदी है, हां सवेर दा गया आ गया सूरा सूरा, नबी पाक ने फरमाया सूद दे 70 दर्जे ने, अबू दाऊद की रवायत सही सनत दे नाल सुना रहा, पूरी जिम्मेदारी दे नाल सूद दे 70 दर्जे ने, सब नालों कम दर्जा जिहड़ा मां दे नाल बदकारी करना, और सब दे नालों वड्डा दर्जा जिहड़ा है जुबान दे नाल किसे नूं गाली देना और बुरा जुमला कह के किसी का दिल दुखाना, यह सूद जे ये बोलती इंज बोलती है, उन्हूं ओ मां लागे धियां भी जवान ने पुत भी जवान ने, धियां भी जवान पुत भी जवान ते लागे कह दई है, हाँ हाँ मेरा ही हौसला है तेरे अबे ना मैं सबर किया है इन्नी उम्र गुजारी है, जिन्हां धियां ते पुतां दे लागे जवान लागे एक गल करनी है, धियां पुत फिर मुड़ के उही डंगरां दी राखी जोगा ही रखना फिर अबे नूं, बीवी सिखाती होंदी है अपने खावन की इज्जत के तुहाडा ये बाप है तुसां किंज इज्जत करनी, अगर इहदी इज्जत नहीं करनी मैं तुहाडी कुछ नहीं लगती, हाँ हाँ बाप मनता है मने नहीं तो ना सही, जड़ी माँ जड़ी है अपने पुतां धियां नूं लै के वक्री हो जाती है, वह कमांदा रह जाता कमांदा रह जाता, जदों तू शाम नूं घर अंदर आए सूर कहनी है, मैं एक सवाल करना चाहना जेडे इहदे अंदरों बच्चे पैदा होए ने किहदे ने सूर दे बच्चे ने, जो अपनी जुबान चो जो सूर कह है अपने खामद नूं जेड़े तेरे धियां ते पुत्र होए ने सूर दे बच्चे ने, उन्हां सूर दे बच्चियां नूं फिर चुमदी क्यों है, तू ते पूरे दीन नूं इस्लाम नूं मसक करके रख दिता एक जुबान की वजह दे नाल, जे कई खामद एडे ने कम तो थके उन्ना कम कर लो अल्लाह दे बंदो जिन्नी तुहाडे अंदर बर्दाश्त है, सारा दिन का काम कर कर करके अपनी हिम्मत तो ज्यादा जो चढ़ जाता है गुस्सा आ के धियां पुतां दे सामने गालां वह कढ़दा है गंदियां, वह भी कुत्ती तो सवा बुलाउंदा कोई नहीं, जो बीवी नूं कुत्ती कहिंदे उहदे अंदरों बच्चे पैदा होने वाले उन्हां कतूरियां नूं चुमदे क्यों जे, उन्हां नाल प्यार क्यों करदे जे, अगर इस बीवी नूं अपने आप नूं आखरत दी फिकर लाई हुंदी मौत दी याद रखी हुंदी मौत नूं याद रखिया हुंदा, तेरी बीवी दी और तेरी जुबान अपने कंट्रोल दे अंदर हुंदी, हर जुमला बोलन तो पहले एक नहीं 1000 मरतबा सोच, ए जुबान ओ जुबान है जदों इहदा तिरछापन चलदा है ए गुस्से दे अंदर आके कल्टी खांदी है जिंदगी भर दे अमाल बात करके रख दें दी। फरमाया फल या नाराज तो नहीं हो रहे, गल्ला सचियां ने
जे मासले साड़ी सलाह ना हो तो फिर फायदा साढ़े जुमे का तो आन का इंतजाम आदि का। फरमाया अल्लाह पाक दा हया उस बंदे ने कीता है फल यहफजिर रास व मा हवा, जिस बंदे ने इस सर ते इर्द गिर्द चीजा की हिफाजत कर ले। दूसरे नंबर ते फरमाया फल यहफजिल बतना व मा वा, अल्लाह पाक दा सही माने अंदर हया उस बंदे ने कीता है जिन्हें अपने पेट की हिफाजत कर ली। सुनिया लून मिर्चा ना खा लई, थोड़ी खा लई, जिथे तीन टाइम दी खाना है दो दी कर लई, कदी हराम दा लुकमा पेट अंदर ना पाए। नबी पाक ने फरमाया सी ना इबने आदम दा पेट इनू अगर सोने दा एक पहाड़ दे दिता जाए ना, उहद पहाड़ सोने दा होए इनू दे दिता जाए, ये फिर तलब करनगे दूजा भी आ जाए। मेरे जहन्नम दी आग ही है जड़ा इन्हां दा पेट भरे। प्यारियो थोड़ी खा लिया करो, किसे दा खून ना नचोड़िया करो। जड़ा एक लाख रुपया तनखा ले रहा है, ओ 500 मजदूरी करन वाले दा कम एक बर्थ सर्टिफिकेट कदन कढ़न वास्ते 1000 रुपया ओदे कोलों रिश्वत ले रहे है। रिश्वत ना लाए इन्हूं सुकून नहीं आउंदा। की ख्याल है, पेट की हिफाजत है थोड़ी मेरी? साढ़े मुआशरे अंदर हर चीज के अंदर मिलावट करके दी जा रही है। किसी मकैनिक दे कोल कोई चीज खिला के बह जाओ, हाँ वो फिर जान जान के नुक्स कढ़ी जाएगा। किसी मोटरसाइकिल दे मकैनिक दे कोल चले जाओ, जिहड़ा नहीं भी नुक्स पा के कहेगा नहीं नहीं है फलां चीज ताकि मेरा सौदा वेख जे, मेरी दिहाड़ी बन जाए। तू तो ओदे बच्चियां दी रोजी अपने नाम करवा लीए, धोखा दे के ओदा माल अपने कोल रख लिया। तू अपने बच्चियां दे पेट अंदर, तेरे बच्चे नहीं है ओदे भी बच्चे ने, अगर ओदे बच्चे ने तेरे भी बच्चे ने, तेरे बच्चे ने ते ओदे भी बच्चे ने, अगर तू इंसान है ते ओ भी इंसान है। हाँ जिन्ना फाल्ट ओदे पैसे ले उन्ना काम कर। हराम ना ते खाना है दा औलाद नू खान देना है। फल या फजिल बदना व मा वा। तीसरे नंबर ते वल यस्कुरिल मौत वल बिला। ओ मेरे सहाबा अल्लाह पाक दा हया सही माने अंदर उस बंदे ने कीता है जिन्हें अपने जिन्हें हर वक्त मौत नू याद रखिया, मौत नू कसरत दे नाल याद कीता। इस हदीस दे अंदर हुण सब नालों पहला फायदा किया है जिहड़ा मौत नू याद रखदा है अपने सर दी हिफाजत कर लैंदा है, जिहड़ा मौत नू याद रखदा है अपने दिमाग नू पाक रख लैंदा है, जिन्हू मौत याद होए मौत नू कसरत दे नाल याद करन वाले दे कन पाक रहिंदे ने, अखां पाक रहिंदियां ने, जुबान पाक रहिंदी है, इंसान दा पेट पाक रहिंदा है। जिहड़ा कसरत दे नाल मौत नू याद कर देंदा करदा है, हकीकत दे अंदर अल्लाह दा हया भी उस बंदे ने कीता है। सोनिया जदों मौत दियां फिकरां भुला दईए फिर ना फरमानियां ते इंसान उतर आउंदे ने। सहाबा इकराम दी जिंदगी दा मुतालिया करो। रवाए सैयद मुस्लिम दे अंदर है, मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार, मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक ना एक दिन अचानक अपने हुजराए पाक च उठ के मस्जिद नबी अंदर आ गए। फरमाया मेरे साहबा फलां एक बंदा है, ओदी अजमत बयान करन वास्ते रब ने मैनूं हुणे हुक्म दित्ता है जबरील दे अमीन दे जरिए कि एक फलां बंदा है ओदी अजमत सुनाना चाहना। जिहड़े सहाबा चले गए ने उन्हां नूं बुला लिया जाए। सहाबा इकराम दा जम्मे गफीर लगे है, मेरे पाक पैगंबर अजमत बयान कर रहे ने किस बंदे दे। हुण वेखना सहाबा इकराम नूं मौत किन्नी याद है, मैनू ते तुहानूं मौत किन्नी याद है। जिन्हों मौत याद होए फिर ओदे वास्ते ऐलान हुंदे ने, राजियतम मर्जिया, राजियतम मर्जिया, राजियतम मर्जिया, राजियतम मर्जिया। ऐ मेरे बंदे मैं तेरे ते राजियां, तू मेरे ते राजियां। खुदा दी कसमे बंदा सारी जिंदगी सजदे अंदर प्यारे, आसमान वाला रब एक वरी कह दे मेरे बंदे उठ, मैं तेरे ते राजी हो गया, मैं तेरे ते खुश हो गया। खुदा दी कसमे इंसान दी लाटरी लग जाएगी, जन्नत दे अंदर महल मिल जाएगा, जन्नत अंदर कोठी मिल जाएगी। आपने फरमाया मेरे सहाबा एक करन कबीला है यमन दे अंदर,
करन कबीला ए यमन दे अंदर उदा बंदे दा नाम उवैसे उवैस दे नाम तो उवैस करनी दे नाम तो बड़ा मारूफ दे मशहूर है। ए मेरे सहाबा ओ बंदा इतना अल्लाह दा प्यारा बंदा है जदो आसमान वाले रब दे सामने इंज हाथ चुकदा है जिवें कहिंदा है रब ओदी गल मोड़ दे ही कोई नहीं उवें ही रब कबूल कर लैंदे ने। ए मेरे सहाबा तुहानू जिथे भी ओ बंदा मिल जाए ओदे कोलों अपने वास्ते दुआ जरूर करा लिया जे ओदी खिदमत करे जे ते मैं नबी दी जिंदगी तो बाद अगर मिले मैं नबी दा उनों सलाम भी पेश करना। फरमाया ठीक है नबी पाक दुनिया तो चले गए ने अबू बकर सिद्दीक दी खिलाफत आ गई है अबू बकर सिद्दीक भी दुनिया तो चले गए ने हजरत अमीरुल मोमिनीन उमरे फरूक दी खिलाफत दा दौर चल रहा है मक्कातुल मुअज्जमा मीना दे अंदर सहाबा इकराम कुछ आए ने हजरत अमीरुल मोमिनीन दे कोल आके अर्ज करदे ने ऐ हजरत उमरे फरूक रसी अल्लाह तआला अन्हो जिस बंदे दे बारे सानू तुसां दिन रात कहिंदे रहिंदे हो ओ बंदा असां वेख आए आ उनू लैके तुहाडे कोल आईए। फरमाया ना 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 बंदा ओही है। फरमाया निशानियां ते ओही लगदियां ने। फरमाया ना ना जिदी दुआ अरशां वाला रब ना मोड़े उनू कोल नहीं बुलाईदा चल के उदे कोल जाईदा है। बड़ी अजमत वाला इंसान है इन्नी अजमत दे शान वाला इंसान है कि रब ओदियां दुआवां नू मोड़दा नहीं। नबी पाक सल्लम खुद नबी पाक अपनी जुबाने पाक चो ओदी अजमत बयान कर रहे ने। नबी पाक दे सहाबा इकराम ते अमीरुल मोमिनीन काफिला चल पे मीना दे अंदर बैठा होया ते अमीरुल मोमिनीन आए ने फरमाया कि तुसा उवैस हो। जी मैं उवैस हां करनी कबीले दे रहन वाले हो। जी मैं उवैस करनी आ। फरमाया के तुहानू कोई बरस दी बीमारी लगी सी। फरमाया जी लगी सी। फिर अल्लाह ने तुहानू शिफा दे दित्ती। तुहाडी पिठ दे उपर तुहाडी कण दे उपर ऐ तुहाडे लक दे उपर एक दिरम दे मुताबक एक सिक्के दे मुताबक अज भी निशान मौजूद है। फरमाया हाँ हाँ निशान मौजूद है। फरमाया तुहाडी कोई मां सी बीमार सी बड़ा खिदमत कीती है। फरमाया जी जी। फरमाया मेरे बारे इन्ना कुछ जानन वाले हो अपना तारफ ते करवा देवो तुसा कौन हो। वक्त दा हुक्मरान सामने खड़ा है पता कोई नहीं। फरमाया मैं अमीरुल मोमिनीन उमरे फरूक हां। खौफ सदा हो गए डर के खड़े हो गए अमीरुल मोमिनीन तुसा उमरे फरूक हो। आई एम वेरी सॉरी अगर मेरे को गलती होगी। फरमाया ना ना कुछ नहीं होया। फरमाया के तुहाडी मां दी हालत ते तबीयत कैसी है। ऐनी गल कहन दी देर सी सोनिया जिन्हू मौत याद होए कदी बुढ़ी मां नू नहीं ओ रवांदा। जिन्हू मौत याद होए कदी बुढ़े बाप नू नहीं सतांदा। जिन्हू मौत याद होए तुरन वाली मां जड़ी है दुनिया तो जान वाली मां जड़ी है बाप ओदियां यादां उस बंदे नू बड़ियां तड़पांदियां ते बड़ियां सतांदियां ने। फरमाया अमीरुल मोमिनीन की पुछदे हो। मां दी बीमारी बढ़दी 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 इतनी बढ़ गई सी मैं ते सहाबियत दा दर्जा भी खो बैठा सा। एक तरफ मां दियां मुहब्बतां मां दियां तकलीफां ने मैनू रोक लिया सीगा। मेरी मां ने एक दिन कहा ओएस पुत्र जा चला जा मदीने नबी पाक दी ज़ियारत करा। फरमाया नहीं मां किते ए ना होए मैं सफरां ते निकल जावां तुसा बीमारी तुहाडी बढ़ जाए तुहानू दवाई कौन देगा तुहाडी तिमारदारी कौन करेगा। फरमाया नहीं मां अल्लाह तुहानू सेहत दे दे मैं मदीने जावांगा नबी पाक दी ज़ियारत कर लवांगा। लेकिन अमीरुल मोमिनीन की पुछ ओ मेरा जिंदगी दा हाल नबी पाक भी दुनिया तो चले गए ते मेरी मां भी दुनिया तो चलिया गईया। मेरी मां भी टुर गई है नबी पाक भी टुर गए ने मैं ते सहाबियत दा दर्जा भी खो बैठा वा। ऐ उवैस ना परेशान हो तेनू नबी पाक दा मैं सलाम पेश करना।
खुदा दी कसम इन्हां अखां दे नाल नबी पाक दी ज़बान दे अंदरों जुमले निकलदे मैं पिया वेना सा। उवैस दी असमत इन्नी उची है, उवैस दी दुआ नूं अल्लाह रद्द नहीं कर दे। उवैस जरा हाथ चुक मेरे वास्ते दुआ कर दे। फरमाया अमीरुल मोमिनीन मैं ताबिया तुसा सहाबी हो, सहाबी दा दर्जा ज्यादा हुंदा है, मैं तुहाडे वास्ते दुआ की करा। फरमाया ना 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 मेरे नबी फरमा गए सर, मैं ते दिन रात इन्ना बेकरार रहना सा, उवैस मैनू जिंदगी अंदर मिल जाए उहदे कोलों दुआ करवा लवा। ओ गग्गो मंडी दे बसने वालो 247 वाले ओ सारे खुतबे दा नचोड़ इस जुमले दे अंदर जरा तवज्जो करना, अपने दिलो दिमाग नो खोलना। मौत सहाबा इकराम नो किन्नी याद सी, मौत मौत दियां किन्नियां फिकरां सन, कबर ते हशर दियां किन्नियां फिकरां सन। ओ जिहड़े जन्नत दे वारस बना दिते गए, जन्नत दे मालिक बना दिते गए, उन्हां दी हालत ते कैफियत की सी। फरमाया उवैस जरा हाथ चुक मेरे वास्ते दुआ कर। अमीरुल मोमिनीन दसो की दुआ करा? फरमाया मेरे वास्ते दुआ कर, अल्लाह जिंदगी दे गुनाह माफ कर दे। हाय हाय जिन्ना कदी गुनाह कीता ही कोई नहीं, आखरत दियां किन्नियां फिकरां ने। उवैस अल्लाह मेरे कोलों हिसाब ना ले, कबर दियां मंजिलां बड़ियां औखियां ने, हशर दे सवालां ते मामले बड़े औखे ने। ऐ उवैस हाथ चुक मेरे वास्ते इक्को ही दुआ कर दे, मैं तेरे ते राजी हां, मैं तेरे ते खुश हां। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्ना फकद जन्नता फकद फाज। ओ कायनात दे लोगो जिहड़ा जहन्नम दी अग दे कोलो बचा लिया गया, जन्नत दा दाखला जिस बंदे नूं मिल गया हकीकत दे अंदर ओ बंदा कामयाब है। तुर जाना है हर इंसान ने प्यारिया, इस कबर नूं याद रख, मौत नूं याद रख। मौत नूं याद रखन वाला बंदा अल्लाह कुजल जलाल दी कसमें गुनामा तो पाक रहिंदा है, गुनामा तो साफ रहिंदा है। इंसान दा दिलो दिमाग जबान इंसान दा वजूद बड़ा फुल तरह सारा दिन रहिंदा है, हशाश बशाश चेहरा रहिंदा है। जिहड़ा मौत नूं याद रखदा है क्यों हशाश बशाश रहिंदा है? क्योंकि मौत दी फिक्र दुनिया दियां फिकरां सारियां तोड़ देंदी है। दुनिया दियां लज़तां, दुनिया दियां ज़ेबो ज़ीनतां, दुनिया दा माल, दुनिया दियां दौलतां इहदे अगे कुछ नहीं नज़र नहीं आउंदियां कि दुनिया दा माल है, झटपन दी लज़त है। मैं इस लज़त वास्ते अपनी आखरत तबाह नहीं करना चाहना। सोनिया इस कबर नूं याद रख, इस मौत नूं याद रख, मौत दियां फिकरां कर। तां ही ते आखर ते एक मुहब्बत दा इज़हार करके बात इंशाअल्लाह ख़त्म करने इख्तिताम दी तरफ। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।